नमस्ते, मैं श्रेयस पाठक आज आपके सामने रश्मिरथी में से तीसरा सर्ग पढ़ने जा रहा हूं। रश्मिरथी ये कविता संग्रह लिखा है राष्ट्रकवि श्री रामधारी सिंह दिनकर जी ने। इस तीसरे सर्ग का विशेष ये है कि इसमें कर्ण और कृष्ण के बीच में संवाद है। महामहिम श्री भगवान कृष्ण कर्ण को समझाते हैं कि तुम्हें पांडवों के दल में क्यों आना चाहिए, और कर्ण उसके उत्तर में उसकी व्यथा उनको बताता है। तो शुरू करते हैं। भगवान सभा को छोड़ चले करके रणगर्जन घोर चले, सामने कर्ण सकुचाया सा, आ मिला चकित भरमाया सा। हरि बड़े प्रेम से कर धर कर ले चढ़े उसे अपने रथ पर, रथ चला परस्पर बात चली, शम दम की टेढ़ी घात चली। शीतल हो हरि ने कहा हाय, अब शेष नहीं कोई उपाय, हो विवश हमें धनु धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विष व्यंग कहां तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे रण केवल, सारी धरती या के मरण केवल। हे वीर तुम ही कहो अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम। वह भी कौरव को भारी है, गई मति मूढ़ की मारी है। दुर्योधन को बोधू कैसे, इस रण को अवरोधू कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा, जब रण में काल प्रकट होगा। ऊपर शोणित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार। निरक्षण विषिन्न बिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छुपा किस ओट धरूं। सब राह बंद मेरे जाने, हाँ एक बात यदि तू माने, तो शांति नहीं जल सकती है, सम्राज्ञी अभी टल सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन। तेरे बल की है आस उसे, तुझ पर अटूट विश्वास उसे। तू संग न उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मुख मोड़ेगा। कैसी अघटनीय घटना कराल, तू प्रथा कुक्षिका प्रथम लाल। बन सूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। शर चाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने को तत्पर। माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी। किस्मत के घेरे में पड़कर, पाप प्रेम बसा दुश्मन के घर। निज बंधु मानता है पर को, और कहता शत्रु सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहां मान इतना मेरा। हो चल अभी संग मेरे, जहां है 5 भ्राता तेरे। बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मौज मनाएंगे। पद त्राण भीम पहनाएगा, धर्माधिप चमर डुलाएगा। पहरे पर पार्थ प्रवर होंगे, नकुल सहदेव अनुचर होंगे। भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी। आह क्या सबक दृश्य होगा, आनंद चमत्कृत जग होगा। लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे। खोई मणि जब पाएगी, कुंती फूले न समाएगी। युद्ध अनायास रुक जाएगा, कुरुराज्य स्वयं झुक जाएगा। कोई न कहीं दुख में होगा, सारा संसार सुख में होगा। सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुरुराज्य समर्पित करता हूं, साम्राज्य समर्पित करता हूं। यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे। कौरव को तजरण रोक सके, भूखा हर भावी शोक सके। सुन सुनकर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ। फिर कहा बड़ी यह माया है, आपने जो अभी बताया है। दिन मणि से सुनकर वही कथा मैं भोग चुका हूं ग्लानि व्यथा। जब ध्यान जन्म का धरता हूं, उन्मन यह सोचा करता हूं। कैसी होगी वो मां कराल, जो निज तन से शिशु को निकाल धाराओं में धर आती है, अथवा जीवित दफनाती है। सेवती मांस दस्तक जिसको, पालती उदर में रग जिसको। अंतर का रुधिर पिलाती है, जीवन का अंश खिलाती है। आती फिर उसको है फेक नहीं, नागिन होगी वो नारी नहीं। हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पर न अधिक कुछ भी कहिए। सुनना न चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने किया मेरा जनन। वह नहीं नारी कुल पाली थी, सर्पिणी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका यह था, सुत से समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके, मेरा कुल वंश छुपा करके। दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पै भी न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भौ मुझ पर तनी रही। नारी वह बनी रही अपरिणीता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता।
मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था। सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई व्रथा। छुपकर भी तो सुधि दे न सकी, छाया अंचल की दे न सकी। पांच तने फूली फूली, कुंती बड़े सुख में डोली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ क्या बकुलाती है, अब क्यों मुझे बुलाती है? क्या 5 पुत्र हो जाने से, सुत के धनदान गवाने से, या महानाश के छाने से, अथवा मन के घबराने से नारियां सदैव हो जाती हैं, बिछड़ों को गले लगाती है। कुंती जिस भय में भरी रही, तो जो मुझे दूर हट खड़ी रही, वह पाप अभी भी है मुझ में, वह शाप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वो जल जाएगा, कुंती को काट न खाएगा? सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय। यह अभिनंदन नूतन क्या है, केशव यह परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निष्ठुर निर्दय, किंचित न स्नेह दर्शाता था, विष व्यंग नए बरसाता था। तब कौन सुअंक लगा करके, अंचल के तले छुपा करके, चुंबन से मुझे भरकर ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा के बिन भजू किसको, जननी है वह तजू किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए, धूलों में था पड़ा हुआ। किसका स्नेह पा बड़ा हुआ, किसने मुझको धनवान किया, नृपता दी महिमावान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख, जब टूट गया भीतर से मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने मां का कर्म किया, पर जिसे कहते हैं असल जीवन देने आया वह दुर्योधन। राजा रंक से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, कांधे पर मुझे उठा करके, कर्तव्य न क्या क्या किया उसने, मुझे नव जन्म दिया उसने। है ऋणी कर्ण का रोम रोम, जानते सत्य यह सूर्य सोम। तन मन धन दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से मैं मुख मोड़ूंगा, केशव में उसे ना छोड़ूंगा। हाँ मेरे बल की है आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हम मेरे ही कारण उसने थामा है यह महासमर, पर मैं कैसा पापी हूंगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयश उससे पाया। आज जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तो जो उसे छोड़ यदि जाऊंगा, कायर कृतज्ञ कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, किसको होगा इसका प्रत्यय। संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में वह यही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज्य मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही न सहूंगा विषम डंक, अर्जुन को भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति कही। चल चाल कर्ण को जोड़ लिया, संबंध अनूठा जोड़ लिया। कोई न कहीं भी चुकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तप त्यागशील जप योग दान, मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहाऊंगा, फिर किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे हैं आर्य, कुंती के मुख से कृपाचार्य, सुन वही हुए लज्जित होते, हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न जाते कभी वन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी की धारा है, सूझता ना कूल किनारा है। ले लील भले यह धार मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके, सिर उठाए चलूं कुछ तन करके। इस झूठ मूठ में रस क्या है, केशव यह सुयश क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, जो कुल का वैभव खाते हैं खोते हैं। विक्रमी पुरुष मगर न चल छत्र पुरखों का धर। अपना बल तेज बढ़ाता है, संसार में नाम कमाता है। सब देख उसे ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं। कुल गोत्र नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ बस एक धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे ढूंढने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्रण से विचरूंगा क्या। रण में कुरुपति का विजय वरण, या पार्थ हाथों रण में मरण। हे कृष्ण यही मति मेरी है,
तीसरी नई गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरवर हो। अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस तरु की चाह गही मैंने, जिस नर की बाह गही मैंने, उस पर न वार चलने दूंगा, कैसे कुठार जलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब उसे तोल सकता है धन। धरती की तो क्या है बिसात, आ जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी नछावर कर दूं। कुरुपति के चरणों में धर दूं, सर लिए स्कंद पर चलता हूं। उस दिन के लिए मचलता हूं, यदि चले वज्र दुर्योधन पर, ले लूं उसे अपने ऊपर, कटवा दूं उसके लिए गला। चाहिए मुझे क्या और भला। साम्राज्य पाएंगे धर्मराज, या पाएगा कुरुराज्य ताज। लड़ना बस मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझे कहां कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र ही चुकाना है। कुरुराज्य चाहता मैं कब हूं, साम्राज्य चाहता मैं कब हूं। क्या आपने अभी तक ना जाना, आज तक ना मुझको पहचाना। जीवन का मूल समझता हूं, धन को मैं धूल समझता हूं। धनराशि जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अगणित समृद्धियों का संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा भी छू न सकी मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। बस यही चाहता हूं केवल, दान की सरित देव निर्मल। करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज्य क्या है केशव, क्या नर पाता कर प्राप्त विभव। चिंता प्रभूत अत्यल्प हास, कुछ चाक चिक्के कुछ पल विलास। पर सब कुछ यही गवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे जो मनुष्य होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं। पाते धन बिखराने को, लाते हैं रत्न लुटाने को। जग से न कभी कुछ लेते हैं, हृदय का दान ही केवल देते हैं। प्रासादों के कनकाभ शिखर, होते कबूतरों के ही घर। गरुड़ न उसमें रहता है, कंचन पर कभी न सोता है। वो रहता कहीं पहाड़ों में, शैलों की कटी मीनारों में। होकर सुख समृद्धि के अधीन, मानव होता निज तप क्षीण। सत्ता किरीट मणिमय आसन, करते नर का तेज हरण। नर विभव हेतु ललचाता है, लेकिन वही मनुष्य को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल, नर भले बने सुमधुर कोमल। पर आतप अंधड़ में जिए बिना, अमृत कलेश का पिए बिना, वह पुरुष नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झंझावातों में, पीते सो वारी प्रतापों में। सारा आयान अयन जिनका, विषधर भुजंग भोजन जिनका। वही फणिबंद छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण, मैं पक्षीराज, मुझको न चाहिए सिर पे ताज। दुर्योधन पर है विपत घोर, नहीं सकता किसी विधि उसे छोड़। रणखेत पाटना है मुझको, आहिपाश काटना है मुझको। संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय गहराता है। रह रहकर भुजा पड़कती है, बिजली सी नसें कड़कती है। चाहूं के तुरंत में टूट पड़ूं, जीतू के समर में डूब मरूं। अब देर नहीं कीजिए केशव, अवसेर नहीं कीजिए केशव। धनु की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत ठन जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा। बस एक विनय है मधुसूदन, मेरी यह जन्म कथा गोपन। ना कभी किसी से कहिए, जो करे इसे छुपा रहिए। धर्मराज यदि जान जाएंगे, साम्राज्य मुझे दे जाएंगे। सारी संपत्ति मुझे देंगे, खुद को न कभी कुछ लेंगे। मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा। पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से वह कभी छूट नहीं पाएंगे। अच्छा तो चला आर्य, हो सिद्ध समर के शीघ्र कार्य। अब रण में ही दर्शन होंगे, शर से चरण स्पर्शन होंगे। जय हो दिनेश न भवे विचरे, भूतल में दिव्य प्रकाश भरे। राधे रथ से उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया। हरि ने कहा शतवार धन्य, तुझसान मित्र कोई अनन्य। कुरुपति का ही तू नहीं प्राण, नरता का भी है भूषण महान। धन्यवाद।